वहाँ जाकर थोड़ा डाइट करोगे क्या? डाइट करो, पकड़ता है क्या साइड? हम्म। सही है। और मोबिल मांगेगा उसका। मोटर को छेड़ करना ही नहीं, ठीक है। खाली घर बदल रही, टुल्लू चेक कर रही, बस काम खत्म। यह है भाई तार का बांधे पर ज़्यादा छेड़ खानी करिए, लेग टूट जाएगी। मोट 5 पे का घर बदल के और तुरंत जो है ले लो मोटर ले आओ। कितना लाएगा? खाली इतने भर का लाई कि ज़्यादा लाया कर? हाँ, ज़्यादा लाए मतलब काम ले आया